SAFCO में एडमिशन में हूँ। मेरा आज 9वां दिन है। मैं 2G की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। ठीक है, ओके ओके। यहाँ पर जितना मैं छोड़ दिया, क्यों ऐसे कर दिया? अभी समझ में आ गया है ना कैसे चलना है। 2G पोजीशन बहुत जो है ना प्रॉब्लम है, उसको मेटल ऊपर रोकना। ये 2G है ना, तो ऊपर रुकेंगे 1 2 3 3 सेकेंड, फिर डाउन होंगे, फिर ऊपर 1 2 3 फिर डाउन। ऊपर रुकेंगे तो क्या मेटल पकड़ेगा? वो तो जलता है, सिमेट्रिक पानी हो जाता है, वो लिक्विड बनता है, नीचे आ जाता है। इसलिए ऊपर रुकेंगे फिर डाउन होंगे। नीचे नहीं रुकना है, नीचे आकर फिर ऊपर जाकर के रुकना है, फिर नीचे आना है, ऊपर जाकर रुकना है, फिर नीचे आना है, ऊपर जाकर रुकना है, फिर आपका ये होगा। ओके, रूट भी अच्छा है, थोड़ा सा डाउन हो रहा है। कितना दिए? 3:15 ना? ओके, वेरी गुड। फिर कल वही रहेगा। वेरी गुड, मारो कल।